वो नज़ारा जो परिंदों में है पर इंसानों में नहीं है। ये एक आप देख रहे हो, ये एक चील है जो एक पिंजरे में अटक गई है और उसकी सपोर्ट के लिए देखिए कितनी इकट्ठी हो रही है। देखो सारी उधर भाग जा रही है, ठीक है? ये देखिए उसको बचाने के लिए। और अगर यही एक इंसान अगर मुश्किल में फँस जाए तो कोई उसके आता नहीं, वो उसको उसकी क्या हाल पे छोड़ देता है। ये देखो कैसे वो उसको बचाने की कोशिश कर रही है।